नमस्कार दोस्तों, ये जितनी भी गाड़ियाँ हैं, कार हो, मारुति जिप्सी किंग हो या कैंपर वगैरह कोई भी गाड़ियाँ हैं, ट्रक वगैरह भी है, तो अगर फ़ैन बेल्ट से अगर आवाज़ आ रही है, तो आप ये सोच लीजिए ये एकदम ड्राई हो गई है। और ये ज़्यादातर विंटर में भी होता है, तो आप इसको दूर करने का सबसे बेस्ट तरीका है आवाज़ को, इसमें आप ग्रीस लगाइए अंदर साइड में बेल्ट में। तो अगर आप ग्रीस लगाते हैं तो इसमें मॉइस्चर मिल जाता है, मॉइस्चर के कारण मतलब आवाज़ नहीं आती। तो इस तरह से आप अंदर साइड में थोड़ा-थोड़ा ग्रीस लगा दीजिए। तो ये जब गाड़ी स्टार्ट करेंगे तो बिल्कुल भी आवाज़ आपको फ़ैन बेल्ट से नहीं आएगी। तो ये सबसे आसान तरीका है और ये ज़्यादातर विंटर में ही होता है, ठंडक में, तो ये रबड़ एकदम ड्राई हो जाती है। ओके, थैंक यू।